आपका सवाल है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? आपका ऑप्शन है ए तोता, बी मोर, सी कबूतर, डी बुलबुल। उत्तर जानने से पहले मैं बता दूं, ये वीडियो मैं आपके लिए बहुत मेहनत से बनाता हूं, पर कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता, एक लाइक ही तो करना है, कर दो ना दोस्तों। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी मोर।